भाई साहब बहुत तेज़ से भूख लगी थी। हम गोवा में हैं और ये देखो गोवा की स्पेशल थाली, जहाँ के पे आपको तो पता ही होगा फ़िश यहाँ पे बहुत ही फेमस होती है। तो हमने रोड साइड ढाबे पे आके खाना खाया। बहुत ज़ोर से भूख लगी थी यार, ढूंढते ढूंढते एक शॉप पे गए, वहाँ पे तो बंद थी। तो यहाँ पे आए, यहाँ पे हमें अफोर्डेबल प्राइस में खाना मिला, लाइक 120 में। जो एक फ़िश है, ये देखो फ़िश ये वाली है, ये ऊपर से सूजी लगा के फ्राई किए रहते हैं। मस्त लगता है खाने में, क्योंकि पूरा समुच्चा मछली साफ़ करके फ्राई कर देते हैं। खाने में भाई टेस्टी था, क्योंकि मुझे भूख बहुत तेज़ी से लगी थी, हमने सुबह से कुछ खाया नहीं था। ढूंढते ढूंढते तो ये मिला, तो ये हुआ कि चल के कुछ खा लेते हैं। तो गाइस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। एक दूसरे के